पहले तो मैं यहाँ शुक्रिया अदा करूँगी अरशद महमूद अरशद ने मुझे यहाँ दावत दी और डॉक्टर वक़ार ख़ान के हवाले से मुझे याद पड़ता है कि ये मुल्तान में थे और तब इन्होंने इनके साथ फेसबुक पे मेरा जो है राब्ता था। जो खूबसूरत महफिल सजाई गई है अफजल गौहर राव के एजाज़ में उनके जन्मदिन पे, तो ये नहायत खूबसूरत शख्सियत है। मुझे मैं आपको ये बताती चलूँ कि मुझे ये अफजल गौहर राव की जो शायरी है मुझे शुरू से ही जो है इसको ये अपनी तरफ खींचती है। इसके इस्तारे खास तौर पे जैसे कि हर शायर का एक अपना निज़ाम होता है, मानियाती निज़ाम, शेरी निज़ाम होता है, शेरी निज़ाम है। हर शायर के सोचने का अपना अंदाज होता है, लेकिन मैं हर एक को सुनती हूँ, हर एक को देखती हूँ, लेकिन अफजल गौहर का जो शेर है उसका जो इस्तारा है वो हमेशा मुझे जो है वो एक नए रास्ते की तरफ ले चलता है, एक नया रास्ता दिखाता है। और मुझे ये हमेशा से इनका जो है शेरी सफ़र मैं तो आज कहती हूँ कि आज मुझे बरमला में इस बात का इजहार करती हूँ कि मैं खुश नसीब हूँ कि मैं अफजल गौहर के अहद में हूँ। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और यकीनन ये एक बड़ा नाम है और इनको मैं मुबारकबाद पेश करती हूँ। ये जन्म जो दुनिया में हुआ, जो यहाँ आए, हमारे साथ हैं, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इनका जन्म हर अहद में होगा क्योंकि इनकी शायरी यहाँ इस अहद की नहीं, आगे आने वाले लोग इसको समझेंगे, आने वाले लोग इसको जानेंगे और बहुत से लोग जानने वाले होंगे। तो ये बड़ी दूर तक इनका सफ़र है और बड़ी रहती दुनिया तक इनका सफ़र होगा। मैं इनको मुबारकबाद पेश करती हूँ और अपनी गज़ल पेश खिदमत है। दिल से खलिश निकाल दी, आज़ाद हो गए। क्या कहने दिल से भाई आप मुतवज्जे हों सब लोग, तब अच्छा है। नौजवान दोस्त दिल से खलिश निकाल दी, आज़ाद हो गए। क्या कहना यूं जिंदगी संभाल दी, यूं जिंदगी संभाल दी, आज़ाद हो गए। और रस्ते की धूल हाथ के पोरों से छान कर, रस्ते की धूल हाथ के पोरों से छान कर चारों तरफ जमाल दी, आज़ाद हो गए। क्या कहने चारों तरफ जमाल दी, आज़ाद हो गए। और शेर देखिए कि अपनी ज़मी का चांद भी ठिठरा हुआ मिला, अपनी ज़मी का चांद भी ठिठरा हुआ मिला, फिर उसको हमने शाल दी, आज़ाद हो गए। क्या कहने फिर उसको हमने शाल दी, आज़ाद हो गए। और सूखे हुए शजर की चमड़ी उधेड़ दी, क्या कहने सूखे हुए शजर की चमड़ी उधेड़ दी, उसको वफा की छाल दी, आज़ाद हो गए। क्या कहने उसको वफा की छाल दी, आज़ाद हो गए। फिर यूं जुनू के रास्ते आसान हो गए, फिर यूं जुनू के रास्ते आसान हो गए, सदके में अपनी खाल दी, शुक्रिया, सदके में अपनी खाल दी, आज़ाद हो गए। और मुर्दा जमी की कब्र पे कतबे लगे रहे, बहुत शुक्रिया। मुर्दा जमी की कब्र पे कतबे लगे रहे, उसमें भी रूह डाल दी, मुर्दा जमी की कब्र पे कतबे लगे रहे, उसमें भी रूह डाल दी, आज़ाद हो गए। और शेर देखिए कि सर चढ़ के बोलती रही दुख्तर अंगूर की, हाय क्या सर चढ़ के बोलती रही दुख्तर अंगूर की, उसकी भी बात टाल दी, बहुत अच्छा किया ये, बहुत अच्छा, आज़ाद हो गए। और गजल और देखिए कि क्या कहने कांटों से भरा था शजर बोल रहा था,
कांटों से भरा था शजर बोल रहा था, हर शाख मोहब्बत का समर बोल रहा भाई था, क्या कहने। हर शाख मोहब्बत का समर बोल रहा था। ये किसने सजाए तेरी पलकों पे सितारे, ये किसने सजाए तेरी पलकों पे सितारे, जो शाम के होते ही कमर बोल रहा था, जो शाम के होते ही कमर बोल रहा था, और चुप साधे हुए बैठे थे खामोश नजारे, चुप साधे हुए बैठे थे खामोश नजारे, मंजर में मगर दस्ते हुनर बोल रहा था, मंजर में मगर दस्ते हुनर बोल रहा था। और शेर देखिए कि दीवार से लटकी रही खामोश निगाहें, दीवार से लटकी रही खामोश निगाहें, दरबान बने दीदाओ तर बोल रहा था। क्या कहने। बहुत शुक्रिया। दीवार से लटकी रही खामोश निगाहें, दरबान बने दीदाए तर बोल रहा था, और गूंगी हुई जाती थी लहजों की सदाएं, गूंगी हुई जाती थी लहजों की सदाएं, टूटे हुए जज्बों का असर बोल रहा था, टूटे हुए जज्बों का असर बोल रहा था। और शेर देखिए, सर्कस का तमाशा सा लगा रखा था उसने, बहुत शुक्रिया। सर्कस का तमाशा सा लगा रखा था उसने, चेहरे पे मगर मौत का डर बोल रहा था। सर्कस का तमाशा सा लगा रखा था उसने, चेहरे पे मगर मौत का डर बोल रहा था। और शेर देखिए कि सुनसान पड़े थे मेरी आंखों के जजीरे, सुनसान पड़े थे मेरी आंखों के जजीरे, लेकिन कोई अहले नजर बोल रहा था, लेकिन कोई अहले नजर बोल रहा था। मादूम हुए जाते थे रस्ते के अंधेरे, मादूम हुए जाते थे रस्ते के अंधेरे, रंगीन कहानी का सफर बोल रहा था, रंगीन कहानी का सफर बोल रहा था। और एक शेर देखिए कि हाथों के कटोरों में सकीना का था चेहरा, हाथों के कटोरों में था, हाथों के कटोरों में सकीना का था चेहरा, दस्तार पे रखा हुआ सर बोल रहा था, दस्तार पे रखा हुआ सर बोल रहा था। कांटों से भरा था वो शजर बोल रहा था, हर शाख मोहब्बत का समर बोल रहा था। और मोहब्बत की नज्म सुनाई थी, तो मैं भी एक नज्म के बाद इजाजत चाहूंगी। अता करें। के तो बारी रखी थी, फिर मोहब्बत राज की टहनी से लिपटी बिन कबा जैसी, मोहब्बत राज की टहनी से लिपटी बिन कबा जैसी, मोहब्बत गुल सितामे सरसराती सी सबा जैसी, मोहब्बत रात के खामोश लम्हे की सदा जैसी, मोहब्बत जिंदगी का लम्स पाती एक दुआ जैसी, मोहब्बत बारिशों में भीगती जैसे हवा जैसी, मोहब्बत आसमां के गाल पर फैली हया जैसी, मोहब्बत आसमां के गाल पर फैली हया जैसी,
मोहब्बत शाम के सूरज से छनती रोशनी जैसी। क्या कहने मोहब्बत शाम के सूरज से छनती रोशनी जैसी। मोहब्बत चांद तारों से निकलती चांदनी जैसी। मोहब्बत बादलों के बीच दिखती आसमां जैसी। मोहब्बत बादलों के बीच दिखती आसमां जैसी। मोहब्बत शाल में लिपटी हुई मेरी माँ जैसी। मोहब्बत शाल में लिपटी हुई मेरी माँ जैसी। मोहब्बत है जमी जैसी, जमी के फासले जैसी। क्या कहने क्या मिसरा मोहब्बत है जमी जैसी, जमी के फासले जैसी। मोहब्बत रोशनी से फूटते एक सिलसिले जैसी। मोहब्बत नींद में चलते हुए एक काफले जैसी। सड़क पर धूप में जलते हुए कुछ आबले जैसी। बहुत अच्छे। मोहब्बत आबशारों में मचलती वादियों जैसी। मोहब्बत तख्त पे बैठी हुई शहजादियों जैसी। क्या कहने। मोहब्बत झील जैसी, उसके मीठे पानियों जैसी। मोहब्बत ताज पहने राज करती रानियों जैसी। मोहब्बत खुशनुमा पैरों में पहनी झांझरों जैसी। मोहब्बत गुनगुनाती गीत गाती गागरों जैसी। मोहब्बत शबनमी कतरों से भीगी घास जैसी है। मोहब्बत शबनमी कतरों से भीगी घास जैसी है। मोहब्बत डूबती नब्जों से मिलती आस जैसी है।